दोस्तों, यह तोता रेलवे पटरी के ऊपर अनार का पेड़ लगाता है और अनार के पेड़ में रोजाना पानी को डालता है कि एक दिन अनार के पेड़ बड़ा हो जाता है, उसमें बहुत सारे अनार लग जाता है। तोता एक दिन अनार के पेड़ के ऊपर बैठा होता है कि पीछे से ट्रेन आता है और अनार के पेड़ को टक्कर मारकर गिरा देता है। कि तोता मायूस हो जाता है कि बाद में अनार के टूटे हुए जड़ से छोटा सा पेड़ निकल आता है। कि फिर भी तोता रोह रहा होता है कि किसने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।